क्या आपको खंसी और बलगम तंग कर रही है? परेशान न हो, बस थोड़ा सा अदरक का कहवा पिएं, क्योंकि कहते हैं खांसी का असली इलाज तो मेरे पास। जब आप अदरक को पानी में उबलते हैं तो इसका असल जायका और शीफा बाहर निकल आती है। सब्र से पकाएं, क्योंकि अच्छी चीजों में वक्त लगता है। I am going into the water now so that your cough can be cured with this qawa. See, I am going in for you, so be ready. चलो, कवा तैयार है, इसे पे लो। इससे तुम्हारी खंसी और बलगम फौरन खत्म हो जाएगी और तुम बेहतर महसूस करोगे।